अभी आप देख सकते हो सारी सेटिंग्स जो है वो बिल्कुल अल्ट्रा पे है, और अल्ट्रा पे हम अब इसका एक गेम प्ले करेंगे और आपको दिखाऊंगा कि कितना फ्रेम रेट देता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो गेम प्ले जो है वो शुरू हो चुका है, और ऊपर आपको टॉप राइट में आपको FPS देखने को मिल रहा होगा कि कितना है। तो आप चेक करते रहो कि जैसे जैसे रेंडरिंग होती जाती है आगे आगे वीडियो में आपको FPS कितना कितना मिल रहा है, और मेरे हिसाब से काफी अच्छा FPS मिल रहा है, काफी स्मूथली गेम प्ले हो रही है और अल्ट्रा सेटिंग्स में ये। हेलो जी, मेरा नाम अनमोल है, और जैसे कि आप सब काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि एक PC बताओ 45,000 के आसपास का, जिसमें PUBG जो है वो अल्ट्रा सेटिंग्स में काफी अच्छे फ्रेम रेट्स दे दे और बाकी भी गेम्स जो है वो मीडियम टू हाई सेटिंग्स में काफी अच्छे फ्रेम रेट दे देगी। तो ये राहुल गुलिया, आपने इसको काफी सारी वीडियोस में देखा होगा मेरी ट्रिप वगैरह में भी। तो इसने अभी कुछ दिन पहले ही अपना एक PC बिल्ड करा है, तो इसको लगभग 42 का पड़ा है, जिसमें इसने अपना कैबिनेट जो है वो पुराना लगाया है और हार्ड डिस्क भी पुरानी। लेकिन मैं आपको नए कैबिनेट के साथ और हार्ड डिस्क के साथ प्राइस जो है वो लगभग पड़ेगा 45-46 के आसपास। तो इसमें मैं आपको लास्ट में पहले आपको मैं सारे पार्ट्स बताता हूँ कौन कौन से यूज करे हैं और उनका क्या प्राइस है लोकल मार्केट में और ऑनलाइन दोनों। इसने कहाँ से लिया? लोकल से। मैंने लिया है, लोकल से लिया है। मैंने नेहरू प्लेस का यूज किया है। नेहरू प्लेस में आपको बहुत चीप रेट में मिल जाता है, मार्केट वैल्यू मिल जाती है। तो बट हाँ, रिस्क पे लेना पड़ेगा। नेहरू प्लेस के अंदर काफी ज्यादा कॉपीराइट चीजें मिलती है, जिसमें काफी ज्यादा डुप्लीकेट आइटम मिल सकता है। इनफैक्ट जब मैं ले रहा था तो मेरे दोस्तों ने भी मुझे बोला था कि वहां पे तुम्हें चोरी का सामान मिल सकता है या फिर गलत आइटम मिल सकता है, बट ये आप अपने प्रिकॉशन पे ध्यान रखना। खैर हमारा तो मेरा फ्रेंड था वहां पे जिससे मेरा हो गया था अच्छे से, बट इस बात का आप ध्यान रखना। हाँ, बाकी एक कोस्ट टू कोस्ट करके है, वो मतलब काफ़ी जो है ट्रस्टेड सेलर है, तो आप वहाँ पे ट्राई कर सकते हो। और इसके अलावा फिर उसके बाद दिखाएंगे PUBG एक बार रन करके आपको, और बाकी गेम्स तो अभी है नहीं हमारे पास GTA 5 वगैरह, इसलिए PUBG रन करके दिखा देते हैं और फ्रेम्स वगैरह हाई सेटिंग्स में और अल्ट्रा हाई सेटिंग्स में क्या फ्रेम रेट देगा। तो सबसे पहले पार्ट्स की बात करते हैं। सो गाइस, अब जल्दी से बात करते हैं जो जो पार्ट्स हमने इस PC बिल्ड में यूज करे हैं। और मैं आपको पहले ही डिस्क्लेमर दे दूं एक कि ये जो PC बिल्ड है इस प्राइस रेंज में मैं वैसे तो रेकमेंड नहीं करूंगा। मतलब अच्छा PC है काफी ज्यादा, लेकिन इसी प्राइस रेंज में और भी काफी अलग कंपोनेंट लगा के हम इसको और अच्छा बना सकते थे। लेकिन मेरे दोस्त ने ये PC बनवाया है, तो मैं उसका बस आपको बता रहा हूँ कि इतनी रेंज में उसने ये PC के पार्ट्स लिए हैं, और उसमें PUBG का मैं आपको रन करके दिखाऊंगा कितने फ्रेम्स दे रहा है हाई सेटिंग्स में और जो अल्ट्रा सेटिंग्स में। तो फटाफट से पार्ट्स की बात करते हैं। तो इसमें जो मदरबोर्ड यूज हुआ है वो हुआ है गीगाबाइट की तरफ से। मॉडल नंबर आप स्क्रीन पे देख सकते हो। प्राइस जो है वो आपको लोकल मार्केट से थोड़ा सस्ता मिलेगा, लगभग 3800-3900 का, और ऑनलाइन तो 4000 से ऊपर का है, वो आप प्राइस देख सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आप खरीदना चाहते हो तो सीधा वहां से आप क्लिक करके खरीद सकते हो। और प्रोसेसर में हमने यूज करा है इंटेल का i5-7700, जो कि 7 जनरेशन का प्रोसेसर। ये आपको लगभग प्राइस पड़ेगा लोकल मार्केट से 12,800 या 12,500 का भी, थोड़ा अगर आप नेहरू प्लेस में थोड़ा घूमोगे शॉप टू शॉप। और ऑनलाइन आप स्क्रीन पे देख सकते हो प्राइस, ये है लगभग 13,000 से ऊपर का, और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसके बाद बात करते हैं अपने PC बिल्ड के मेन कंपोनेंट की, जो कि है हमारा ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड हमने यूज करा है इसमें जोटेक का GTX 1050 Ti 4GB का ग्राफिक कार्ड, और इसका प्राइस आपको जो है लोकल मार्केट में पड़ेगा 14,500 एंड ऑनलाइन है 15,000 से ऊपर। स्क्रीन पे आप देख सकते हो। पावर सप्लाई में वही हमेशा की तरह हमने चूज करा है कोर्सेर का VS550। ऑनलाइन इसका प्राइस महंगा है, जैसे कि मैंने आपको बताया, लोकल मार्केट में सस्ता है। लोकल मार्केट में आपको 3,000 तक का मिलेगा, और ऑनलाइन का प्राइस आप देख सकते हो शायद से 3400 के आसपास है। इसके बाद बात करते हैं रैम की। इसमें हमने यूज करी है किंगस्टन की DDR4 8GB रैम, एक ही स्टिक है 8GB की, और ये आपको लोकल मार्केट से प्राइस पड़ेगा 6500 का, एंड ऑनलाइन है लगभग 7000 और कुछ वेबसाइट में 7100। तो आप लोकली प्रेफर, मैं जैसे कि बता रहा हूँ कि लोकली खरीदो, बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अगर आपके आसपास घर के कोई भी शॉप नहीं है तो। और इसके बाद बात करते हैं हार्ड डिस्क की। तो उसने जो अपनी हार्ड डिस्क यूज करी है वो अपनी पुरानी यूज करी है, नई नहीं खरीदी है, और कैबिनेट भी पुराना करा है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ इसमें आपको कौन सी यूज करनी चाहिए। आपको करनी चाहिए WD की 1 TB, और वो आपको लगभग पड़ती है 3200 रुपीज की। और उसी के साथ साथ मैंने जैसे कि आपको बताया कि आपको मेन परफॉर्मेंस से लेना देना है सब कुछ। तो अगर आपका बजट जो है वो काफी टाइट है तो आपको कैबिनेट में काफी पैसे बचाने चाहिए। तो हम इसमें भी बेसिकली जाएंगे बेसिक से कैबिनेट के साथ, जो कि 500 रुपए का आता है, और वो है हमारा जेब्रोनिक से आईबोल का कैबिनेट। चाहो आप 3-4 हजार वाला 5,000 वाला भी ले सकते हो, तो आपका ये PC बिल्ड टोटल 50,000 का पड़ जाएगा लगभग। और अगर आप बजट में कम में हो तो आप 45-46 में ये बनवा सकते हो। 500 वाला कैबिनेट लो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो ये पूरा PC बिल्ड था, ये लगभग आपको कॉस्ट पड़ेगा पूरा कैबिनेट के साथ, जो मैंने आपको 500 वाला बताया, 44,500 या 45,000 का।
अगर ऑनलाइन लेते हो थोड़ा सा महंगा है, बाकी आप एक बार ट्राई कर सकते हो। घर के आसपास अपने प्राइसेस, दिल्ली में रहते हो तो नेहरू प्लेस है ही। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ पबजी का गेम प्ले, दोनों में आपको अल्ट्रा सेटिंग्स में भी और हाई सेटिंग्स में भी। तो अभी आप जैसे कि देख सकते हो हमने यहाँ पे पबजी स्टार्ट कर दिया है और आपको मैं फटाफट से पहले सेटिंग्स में ले जाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो सारी सेटिंग्स जो है वो बिल्कुल अल्ट्रा पे है और अल्ट्रा पे हम अब इसका एक गेम प्ले करेंगे और आपको दिखाऊंगा कि कितना फ्रेम रेट देता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो गेम प्ले जो है वो शुरू हो चुका है और ऊपर आपको टॉप राइट में आपको FPS देखने को मिल रहा होगा कि कितना है। तो आप चेक करते रहो कि जैसे जैसे रेंडरिंग होती जाती है आगे आगे वीडियो में आपको FPS कितना कितना मिल रहा है। और मेरे हिसाब से काफी अच्छा FPS मिल रहा है, काफी स्मूथली गेम प्ले हो रही है और अल्ट्रा सेटिंग्स में ये। इसके बाद मैं आपको हाई सेटिंग्स में करता हूं तो और अच्छे फ्रेम रेट्स मिलेंगे। तो हाई सेटिंग में भी आप देख सकते हो इजीली 60-70 फ्रेम्स पर सेकंड मिल रहे हैं और उससे भी ज्यादा मिल जाते हैं कई कई जगहों पे। तो मैं तो यही कहूंगा कि पबजी काफी अच्छी तरह से रन कर रही है इसमें। तो गाइस ये था आज की पूरी वीडियो और मैंने आपको बता ही दिया पीसी बिल्ड के बारे में अच्छी तरह से, कितने कितने क्या क्या प्राइजेस है और पबजी का भी गेम प्ले दिखा दिया है कि कितने FPS दे रहा है। और चैनल पे नए हो तो क्या करना है, लाइक और सब्सक्राइब और शेयर तो लाइक जरूर करके जाना। वीडियो काफी मेहनत से बनी है वीडियो इतने दिन बाद। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही था। आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करो और इंस्टाग्राम का लिंक आ रहा है दोनों का ही, तो दोनों को फॉलो करो इंस्टाग्राम पे। ये पता नहीं एक्सेप्ट करेगा कि नहीं, बाकी मेरा तो अकाउंट ओपन है, आप कर सकते हो। और मैं मिलता हूँ आपसे इस तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो में। टिल देन गुड बाय एंड एज ऑलवेज तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।